हेलो दोस्तों, सबसे पहले इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इस वीडियो के फनी कमेंट पढ़ेंगे। लेट्स गो। और समझ नहीं आ रहा कि इतनी गर्मी में खुद को संभालूं या अपनी जुल्फों को। तो चलिए शुरू करते हैं। जुल्फे है या चिड़िया का घोंसला, बस तुम नर हो या मादा। जुल्फे है या घोंसला, तेरी माँ का आगे आप खुद ही पढ़ लीजिए।